अगर लेमिंगटन से पीसी बिल्ड करने जा रहे हो तो ये 4 चीज़ें कभी मत भूलना। पीसी बिल्ड करते वक्त सब कुछ आराम से करना, पूरी अपनी रिसर्च करना, उसके बाद पूरा श्योर होने के बाद ही अपना पीसी बिल्ड करना, वरना बाद में आपको पछताना पड़ेगा। फर्स्ट टिप, वहाँ पे बहुत सारी दुकानें हैं और हर दुकान आपको अलग अलग चीज़ बताएगी, तो सब जगह से कोटेशन लेना, खुद की रिसर्च करना, उसके बाद ही डिसाइड करना कि कहाँ से पीसी बाय करना। सेकेंड टिप, जो कोटेशन निकालोगे उनको पहले ही पूछ लेना इसमें जीएसटी इंक्लूडेड है या नहीं, वरना बाद में आपको 10-20 हज़ार एक्स्ट्रा बढ़ जाएंगे। थर्ड टिप, जिस भी दुकान से बाय करोगे उन सबके जो प्रोडक्ट्स होंगे उनकी सीरियल नंबर वेबसाइट पर डाल के चेक करना कि उनकी वारंटी है कि नहीं, और हाँ, प्रोडक्ट और प्रोडक्ट के बॉक्स की सीरियल नंबर भी मैच होनी चाहिए। फोर्थ टिप, पीसी बिल्ड कराने के बाद दुकानदार से जीएसटी बिल लेना मत भूलना, और उसमें सब कुछ मेंशन होना चाहिए, जो जो पार्ट्स आपने लिए और उनके सीरियल नंबर के साथ। और मुझे फॉलो करना मत भूलना।